ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੈਨੀਫੈਸਟੋ ਦੀ ਇੰਪਲੀਮੈਂਟੇਸ਼ਨ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਹੈ। ਸਾਡੀਆਂ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਸਰਕਾਰਾਂ ਬਣੀਆਂ ਇਸ ਕਰਕੇ ਬਣੀਆਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜੋ ਕਿਹਾ ਉਹ ਕੀਤਾ। ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਅੱਜ ਸਕੀਮਸ ਪੰਜਾਬ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਗਰੀਬ ਨੂੰ, ਕਿਸਾਨ ਨੂੰ, ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਨੂੰ, ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਹੀ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੀ ਸਰਕਾਰਾਂ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਹੀ ਬਣੀਆਂ। ਪਿਛਲੀ ਵਾਰ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਨੇ, ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਸੋਨੀਆ ਗਾਂਧੀ ਦੇ ਅਪਰੂਵਲ 'ਤੇ ਜੋ ਮੈਨੀਫੈਸਟੋ ਕਾਂਗਰਸ ਦਾ ਜਾਰੀ ਹੋਇਆ ਸੀ ਉਹ ਸਰ ਮਨਮੋਹਨ ਸਿੰਘ, ਸੋਨੀਆ ਗਾਂਧੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅਪਰੂਵਲ 'ਤੇ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਗੁਟਕਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀਆਂ ਸਹੁੰਆਂ ਖਾ ਕੇ ਮੁੱਕਰ ਗਏ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇੰਪਲੀਮੈਂਟੇਸ਼ਨ ਪਿਛਲਾ ਮੈਨੀਫੈਸਟੋ ਮਿਲਿਆ 5% ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ। ਅਤੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੀ ਕੁਛ ਆ ਕਰਤੀ ਕੁਛ ਆ, ਐਂਟੀ ਪੰਜਾਬ ਪਾਰਟੀ ਹੈ। ਸੋ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ BSP ਨੇ ਬੜੀ ਸੋਚ ਸਮਝ ਕੇ ਜਿਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਕਿਵੇਂ ਉਹ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ਲੀ ਪੂਰਾ ਕਰਾਂਗੇ ਉਹ ਸਾਰਾ ਸਮਝ ਕੇ ਅਸੀਂ ਆਹ ਆਪਣਾ ਚੋਣ ਮੈਨੀਫੈਸਟੋ ਜਾਰੀ ਕਰ ਕੀਤਾ। ਇਹਦੇ ਕਈ ਹਾਈਲਾਈਟਸ ਆ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਇੱਕ ਕਰਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਇੱਕ ਹਾਈਲਾਈਟ ਚਾਹੂੰਗਾ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦਾ ਹੈ ਵੈਲਫੇਅਰ ਸਕੀਮਸ 'ਤੇ। ਜਿਹੜੀ ਪੈਨਸ਼ਨ ਹੈ 1500 ਰੁਪਈਆ ਪੈਨਸ਼ਨ ਅੱਜ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਸਾਡੀ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਸਰਕਾਰ ਵਿੱਚ 1500 ਤੋਂ ਵਧਾ ਕੇ 3100 ਰੁਪਈਆ ਪੈਨਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਜਾਊਗੀ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ। ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਗਨ ਸਕੀਮ ਬਾਦਲ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਯਾਦ ਆ 15000 ਰੁਪਈਆ ਪਹਿਲੇ ਸ਼ਗਨ ਦਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਜੋ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਸੀ ਬਾਦਲ ਸਾਹਿਬ ਨੇ, ਹੁਣ 51000 ਹੈ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਵਧਾ ਕੇ 75000 ਰੁਪਈਆ ਇੱਕ ਸ਼ਾਦੀ ਲੜਕੀ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਵਾਸਤੇ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਦੋਨੋਂ ਵੀ ਸਕੀਮਾਂ, ਪੈਨਸ਼ਨ ਵੀ ਅਸੀਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਸ਼ਗਨ ਵੀ। ਹੁਣ ਆ ਗਏ ਇੱਕ ਅਸੀਂ ਐਕਤੀ, ਮੇਰਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਥਰਸਟ ਗਰੀਬਾਂ ਦੇ ਮਕਾਨ ਬਣਾਉਣ 'ਤੇ ਰਹਿਣਾ ਹੈ। 5 ਲੱਖ ਮਕਾਨ ਅਸੀਂ ਗਰੀਬਾਂ ਦੇ 5 ਸਾਲਾਂ 'ਚ ਬਣਾਉਣੇ ਹੈ, ਤਕਰੀਬਨ 1 ਲੱਖ ਮਕਾਨ ਇੱਕ ਸਾਲ ਦਾ ਅਕਰੋਸ ਸਟੇਟ ਇਨ ਆ ਲਾਰਜ ਸਕੇਲ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲ ਕੋਈ ਮਕਾਨ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਸੋ ਆਹ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਅਸੀਂ ਸਕੀਮ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ। ਇੱਕ ਅਸੀਂ ਪਿਛਲੀ ਵਾਰ ਭਾਈ ਕਨਈਆ ਸਕੀਮ ਅਸੀਂ ਲਿਆਂਦੀ, ਜਿੱਥੇ 2 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਤੱਕ ਮੈਡੀਕਲ ਇੰਸ਼ੋਰੈਂਸ ਸੀ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਤੇ ਮਰਜ਼ੀ ਇਲਾਜ ਕਰਾ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਪਰ ਕਾਂਗਰਸ ਨੇ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤੀ। ਅਸੀਂ ਭਾਈ ਕਨਈਆ ਸਕੀਮ ਫਿਰ ਤੋਂ ਲਾਂਚ ਕਰਾਂਗੇ, ਫਿਰ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਆਵਾਂਗੇ, ਪਰ ਹੁਣ 10 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਮੈਡੀਕਲ ਇੰਸ਼ੋਰੈਂਸ ਹੋਊਗੀ ਪਰਿਵਾਰ ਦੀ, ਪੂਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੀ। ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਇੱਕ ਅਸੀਂ ਸਟੂਡੈਂਟ ਕਾਰਡ ਸਕੀਮ ਅਸੀਂ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਜਿਹੜੇ ਬੱਚਾ ਬੱਚੀ ਨੇ ਕਿਤੇ ਵੀ ਐਡਮਿਸ਼ਨ ਲੈਣੀ ਹੈ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ 'ਚ, ਭਾਵੇਂ ਦਿੱਲੀ, ਭਾਵੇਂ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ, ਭਾਵੇਂ ਬੰਬੇ, ਭਾਵੇਂ ਬਾਹਰਲੇ ਮੁਲਕ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ 10 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਦਾ ਸਟੂਡੈਂਟ ਕਾਰਡ ਬਣਾਇਆ ਜਾਊਗਾ। ਉਸ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦਾ ਸਿੱਧੀ ਜਿਹੀ ਐਡਮਿਸ਼ਨ ਮਿਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਚਿੱਠੀ ਭੇਜਣਗੇ, ਅਕਾਊਂਟ ਨੰਬਰ ਅਪਰੂਵਲ ਦੇਣਗੇ, ਅਤੇ 10 ਲੱਖ ਰੁਪਈਆ ਸਟੂਡੈਂਟ ਕਾਰਡ ਦੇ ਲਿਮਿਟ ਹੋਊਗੀ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਸ 10 ਲੱਖ 'ਚੋਂ ਜਿੰਨਾ ਪੈਸਾ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਨੂੰ ਜਾਣਾ ਹੈ ਉਸ 10 ਲੱਖ ਦੀ ਲਿਮਿਟ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਾਊਗਾ। ਬਾਕੀ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਵਾਸਤੇ, ਮੈਂ ਜਿਹੜਾ ਸਰਕਾਰੀ ਢਾਂਚਾ ਹੈ ਸਕੂਲਾਂ ਦਾ, ਉਹ ਮੈਂ ਬਿਲਕੁਲ ਰੀਵੈਂਪ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਮੇਰੀਆਂ ਪ੍ਰਾਇਰਟੀਜ਼ ਇਸ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀਆਂ 2 ਵੱਡੀਆਂ ਪ੍ਰਾਇਰਟੀਜ਼ ਹੈ। ਇੱਕ, ਸਰਕਾਰੀ ਸਕੂਲ ਦਾ ਸਿਸਟਮ ਠੀਕ ਕਰਨਾ, ਦੂਜਾ ਹੋਸਪਿਟਲ ਠੀਕ ਕਰਨੇ, ਸਰਕਾਰੀ ਮੈਡੀਕਲ ਹੋਸਪਿਟਲ। ਆਹ 2 ਮੇਨ ਥਰਸਟ ਹੈ। ਸਰਕਾਰੀ ਸਕੂਲ ਜੇ ਠੀਕ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ, ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਪਿੰਡਾਂ ਵਿੱਚ 2 ਕਮਰੇ, 6 ਕਮਰੇ, 7 ਕਮਰਿਆਂ ਦੇ ਸਕੂਲ ਹੈ, 2 ਟੀਚਰ ਹੈ, 3 ਟੀਚਰ ਹੈ, ਅੱਧੇ ਕੋਈ ਨਾ ਲੈਬੋਰੇਟਰੀਜ਼ ਹੈ, ਨਾ ਕੰਪਿਊਟਰ ਹੈਗੇ, ਲੈਬਸ ਹੈ, ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਆਹੀ ਕਾਰਨ ਹੈ ਕਿ 10ਵੀਂ ਦੇ ਬਾਅਦ ਬੱਚੇ ਅੱਗੇ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਦੇ, 10ਵੀਂ ਦੇ ਬਾਅਦ ਬਾਹਰ ਫਿਰ ਨੌਕਰੀ ਕਰਨ ਯੋਗੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨੰਬਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ, ਕੁਆਲਿਟੀ ਆਫ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਹੈ ਨਹੀਂ। ਮੇਰਾ ਸਟ੍ਰੈਸ ਐਕਤੀ ਕੁਆਲਿਟੀ 'ਤੇ ਹੈ, ਕੁਆਂਟਿਟੀ 'ਤੇ ਨਹੀਂ। ਸੋ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਹਰ 25000 ਆਬਾਦੀ ਦੇ ਅੰਦਰ
5000 बच्चे का मेगा स्कूल बनावांगे, मतलब एक एक हल्के तकरीबन 10-12 मेगा स्कूल सरकारी बनाए जाएंगे। उन्होंने टीचर के मकान भी उदे विच होंगे, कॉम्पलैक्स होगा 10 एकड़ दे विच, उदे विच नाल ही स्टेडियम या लैबोरेटरी सारा कुछ ही कॉम्पलैक्स हो जूगा। घट घट जिहड़े बच्चे उत्थे पढ़नगे उन्हां नूं क्वालिटी पढ़ाई होगी। दूजी गल असीं एक्ट लैके आवांगे कि जिन्ने भी कॉलेज पंजाब दे आ प्राइवेट या सरकारी 33% सीटा रिजर्व करनिया पैनिया सरकारी स्कूल दे पढ़े हुए बच्चों वास्ते, तो उहदा खर्चा भी पंजाब सरकार देगी। मैं चाहना है कि अपने गरीब बच्चे सरकारी स्कूल दे पढ़े, कॉलेजां जान, चंगे नंबर लैन, उहदे बाद चंगे जॉब्स क्रिएट होण। 6 यूनिवर्सिटियां असीं प्लैन कीतियां जिहड़ियां असीं इमीजिएटली अपनी सरकार बनावांगे। एक बाबू कांशी राम जी के नाँ से दुआबे च एक यूनिवर्सिटी बनाई जाऊगी, भगवान वाल्मीकि जी के नाँ से एक यूनिवर्सिटी बनाई जाऊगी, बाबा साहब अंबेडकर साहब के नाँ से यूनिवर्सिटी बनाई जाऊगी। एक असी स्किल यूनिवर्सिटी जी इंडिया की सब तो वड्डी स्किल यूनिवर्सिटी वो बनाई जाऊगी। उहदे च की मेरा प्लैन की है, हर कंपनी नूं एक स्किल यूनिवर्सिटी का एक डिपार्टमेंट दिता जाऊगा। जिवें L&T है, वह कंस्ट्रक्शन का सैक्शन जो डिपार्टमेंट होगा वह होगा। बहुत वधिया L&T ने स्किल कॉलेज खोलिया लंबी हल्के च, जिथे मेसनरी इलैक्ट्रिकल सारे की ट्रेनिंग होंदी है बच्चों। सो एक एक कैंपस जिवें टाटाज नाल गल करके असी जो हैवी ड्राइविंग लाइस ट्रेनिंग प्लस मकैनिक्स की वो जी स्किल डिवेलपमेंट होगी, उवें ओसवाल्स ना मिलके असी टैक्सटाइल ते उन्हां दे विच करांगे, उवें जिवें सोनूलेखा ते इन्हां नाल करके दे विल लुक एट ऑटोमोबाइल पार्ट की ट्रेनिंग दी। सो वी विल गिव 100-200 एकड़ जे कैंपस विच इंडस्ट्री दे सेपरेट कैंपस बना के, ते वो जिहड़ी स्किल यूनिवर्सिटी है चलाऊगी भी यार इंडस्ट्री चलाऊगी, उन्हां दा बोर्ड बन जूगा जिन्हां दा हैगा। एक असी अजकल एविएशन की बड़ी मंग है, सो घट्टो घट्ट 3 या 4 फ्लाइंग अकैडमीज असी पंजाब खोलांगे। एक न्यू चंडीगढ़ विच फिल्म सिटी बनाई जाऊगी, क्योंकि अज देखो नॉर्थ इंडिया च कोई फिल्म प्रोडक्शन ते एडिटिंग ऐसी कोई फैसिलिटी नहीं है। सो सारे बॉम्बे सारी होंगे, जिन्नी ही पंजाबी फिल्म इंडस्ट्री है, म्यूजिक इंडस्ट्री है, सारी नू एक बहुत वड्डा असी कल्ला प्रोफेशनल असी इत्थे फिल्म सिटी बनावांगे मोहाली विच। एक असी मैं 2 गल्लां होर करन लगे हैं, एक कंडी एरिया डिवेलपमेंट मिनिस्ट्री, जिन्ना कंडी एरिया है उन्हां दीआं मुश्किलां बहुत अलग है अपने नालों बाकी पंजाब नालों, उत्थे लोकां दा रहन सहन प्रॉब्लम्स, पानी दी, पीण वाले दी, इरीगेशन दी, होर बहुत प्रॉब्लम क्योंकि पहाड़ी एरिया है। तकरीबन 20-22 हल्के आउंदे आ कंडी एरिए विच, डेराबसी तो लैके पठानकोट तक कंडी एरिया जांदा है। सो सैपरेट मिनिस्टर, सैपरेट मिनिस्ट्री, कंडी एरिया डिवेलपमेंट मिनिस्ट्री, तो उहदा बजट भी सैपरेट असी एलोकेट करांगे उस मिनिस्ट्री नूं, सो दैट वो जो मिनिस्टर होगा वो कल्ला उस तरफ कंडी एरिया तरफ डिवेलपमेंट की तरफ वो कॉन्सनट्रेट करेगा। एक असी फॉरन इंप्लॉयमेंट एंड एजुकेशन मिनिस्ट्री बनावांगे, फॉरन इंप्लॉयमेंट एंड एजुकेशन, आ जिहड़े एजेंट है अपनी जवानी नूं बर्बाद करता, इन्हां एजेंट्स ने लोकां नूं पैसे लैके जाली कागज दे के बाहर ले जाते, उत्थे बेचारे अपने जेलां च हुंदे है। सो जिहड़ी साडी मिनिस्ट्री होगी, जिहड़े जिहड़े असी वो मिनिस्टर ते वो मिनिस्ट्री सारी एम्बेसीज नाल तालमेल करके जिन्हें अवेलेबल जॉब्स ते वो कंपनी दी बैकग्राउंड चैक सारा कुछ वो मिनिस्ट्री करूगी, ते वो पब्लिसाइज करूगी कि जी आ नौकरियां इत्थे दुबई च है, आ नौकरियां आबू धाबी च है, आ नौकरियां किते होर देश च है, आ कंपनियां, आ कंपनी दा चैक है, वो सारी वेरीफिकेशन असी करांगे।
सो दैट एंड ओहदे बाद सिलेक्शन भी थ्रू साडी मिनिस्ट्री थ्रू ही उन्हां दी साडी जॉइंट वेंचर हो जूगा वो कंपनियां नाल ते साडे नाल ते एम्बेसीज नाल तालमेल करके, क्योंकि अपने जिहड़े नौजवान बच्चे जांदे आ उत्थे कहा जांदा तुहानूं 2 लाख रुपया महीना देवांगे, जांदे आ 50,000 मिलदा, 1.5 लाख एजेंट खा जांदे आ। सो हैरसमेंट ते जिहड़ी एजुकेशन वास्ते बहुत बच्चे अपने बाहर जा रहे हैं, उत्थे भी कई जाली यूनिवर्सिटियां पैदा हो गईयां जिहड़ियां ना पढ़ाउण कल्ले कागज कारवाई कर रही। असी अप्रूवल देवांगे कि कैनेडा विच आ यूनिवर्सिटियां अप्रूवड है, आस्ट्रेलिया विच आ जिहड़ी आ यूनिवर्सिटियां ठीक है, न्यूजीलैंड विच आ जिथे इत्थे जाना चाहुंदे आ। उह मिनिस्ट्री दा काम ही होगा फॉरन इंप्लॉयमेंट ते एजुकेशन वास्ते तालमेल। सो जिहड़े बच्चे ने एडमिशन लैनी है, जिहड़ा असी 10 लाख रुपया स्टूडेंट कार्ड स्कीम है ओ उहदे राही ओ मिनिस्ट्री राही आ इंप्लीमेंट की जाऊगी। एक असी 400 यूनिट बिजली दे जिहड़े ओ असी हर परिवार वास्ते एससी बीसी ते जनरल 400 यूनिट बिजली दे हर महीने वो पहले फ्री होंगे, उहदे उत्ते जो बिल आया करूगा उहदे जिहड़ा दिता जाऊगा। एक लार्ज स्केल इंडस्ट्री नूं ते इंडस्ट्री नूं तां 5 रुपए यूनिट दे रहे हैं, पर असी लार्ज स्केल ते हैवी इंडस्ट्री नूं इनकरेज करांगे सोलर प्लांट ला देन, अपने आप सोलर प्लांट ला देन ते व्हीलिंग चार्जेस असी खत्म कर देंगे घट तो घट। उन्हां नाल 4 साल बाद उन्हां दी बिजली दी कॉस्ट तकरीबन 0 दे नेड़े हो जूगा। जिहड़ी 14,000 करोड़ दी सबसिडी असी दे रहे हैं बिजली महकमे नूं, मैं अगले 2-3 साल दे अंदर अंदर आ सबसिडी खत्म कर देनी है। क्यों? उहदा सिस्टम कर रहे हैं असी तकरीबन 10-15,000 या 20,000 जिहड़ा हैगा जिन्नी डिमांड है 15,000 मैगावाट का सोलर प्लांट लावांगे। असी एक पंजाब एनर्जी डिवेलपमेंट कारपोरेशन आ जिहड़ी असी सबसिडी दिंदे आ। हुण की करदे आ आपां ट्यूबवैल की सबसिडी दिंदे आ, इंडस्ट्री सबसिडी दिंदे आ, पर आपां पैसे दिंदे आ, पैसे की बजाय असी सोलर जिहड़ी कंपनी पंजाब एनर्जी डिवेलपमेंट कारपोरेशन वह 15,000 मैगावाट का सोलर प्लांट लाऊगी। वो सोलर प्लांट की कीमत तकरीबन 30,000 करोड़ है, वो 30,000 करोड़ भी अपने को पाने की लोड़ नहीं है। 10% तुसी सोलर प्लांट 10% मार्जिन मनी ते तुसी शुरू कर सकते हो, 90% फंडिंग अवेलेबल है फॉर 20 ईयर्स रीपेमेंट एट 2-3% रेट ऑफ इंट्रस्ट। मैं मेरे कोशिश होगी हौली हौली जिहड़ा अपना थर्मल ते दूजियां तो आपां सोलर तक कन्वर्ट किया जाए ते जिहड़ा सबसिडी अस देवांगे तुसी देखोगे मेरा तकरीबन 10,000 करोड़ रुपया मेरा साल का बचना है ओवर आफ्टर 2 ईयर्स। आ जिहड़े सोलर प्लांट जिहड़े हैगे आ उह जिन्ने भी सोलर प्लांट है 1 साल च लग जाणगे, कोई औखा नहीं है। एंड एक रेवोल्यूशन लैके आवांगे, मैनूं लगदा आ एक एग्जाम्पल होगा पूरे देश वास्ते कि अपनी स्टेट ने पहल करके आ सोलर रेवोल्यूशन पंजाब च लैके आए। जिहड़े व्यापारी है उन्हां वास्ते 3-4 चीज़ां, जिन्ने छोटे दुकानदार है मीडियम ते स्मॉल उन्हां नूं 3 चीज़ां दे रहे सी। एक 10 लाख रुपये लाइफ इंश्योरेंस स्कीम, 10 लाख रुपया मेडिकल इंश्योरेंस उन्हें फैमिली दी ते 10 लाख रुपया फायर इंश्योरेंस। 25 लाख तक जिहदी टर्नओवर है उन्हूं कोई किताब रखने की लोड़ नहीं, कोई किताब रखने की लोड़ नहीं, कोई इन्वेस्टिगेशन होगी जिहदा 25 लाख का टर्नओवर है। तो जिहड़े छोटे व्यापारी है जिहड़े बैंक तो पैसा लैंदे है अपने वर्किंग कैपिटल वास्ते दुकान चलाउण वास्ते बैंक 10 लाख रुपये तक लोन लैंदे है, उन्हूं 5% सबसिडी दिती जाऊगी, इंट्रस्ट सबसिडी 5%। जे 10% बैंक ब्याज लाउंदा है 5% असी देवांगे ते 5% वो आप देणगे। ओवें जिहड़ा मीडियम स्केल स्मॉल स्केल इंडस्ट्री है जिहड़ा 50 लाख तक लोन लऊगा उन्हूं 3% इंट्रस्ट सबसिडी असी देवांगे। बाकी जिहड़े इंपलॉयज वास्ते
एक तो असी 2004 की मंग है अपने मुलाजमान की कि 2004 तो जो पेंशन स्कीम लागू की जाए असी वचनबद्ध है सरकार आते 2004 की पेंशन स्कीम लागू की जाऊगी। जिन्हें पिछले 5 साल केस रजिस्टर किए गए हैं अपने मुलाजमान से कैप्टन अमरिंदर सिंह की सरकार ने केस रजिस्टर किए हैं वो केस सारे विड्रॉ किए जाएंगे। असी चाहते हैं कि इंपलॉयज सारी सरकार चलाते हैं तो मेरी सोच है जे इंपलॉय खुश है तो सारे अपनी सरकार भी चंगी चलूगी। जिन्हें भी पे कमीशन पिछले जदों का पंजाब बनया जिन्हें पे कमीशन आए हैं सारे शुरू बादल साहब ने किए तो इंप्लीमेंट भी बादल साहब ने किए तो एक्ती मौका सी कांग्रेस को पे कमीशन इंप्लीमेंट करने का पर नहीं किया। जो साड़ी सरकार आऊगी असी पे कमीशन इंप्लीमेंट करांगे तो जिन्हिया अनोमलीज है सारिया उन्होंने फिर तो ठीक किया जाऊगा जिमें पिछली बार किया बादल साहब ने पे कमीशन तो भी वादा सी करता सी पिछली बार बादल साहब जो 6 पे कमीशन आए एक असी उन्हें LTC रिवाइज की मंग आई है वह की जाऊगी। जेडे कॉन्ट्रैक्चुअल इंपलॉयज़ है पिछली बार भी असी रेगुलर किए हूँ भी कॉन्ट्रैक्चुअल इंपलॉयज़ रेगुलर किए जाएंगे। एक असी कैशलैस मैडिकल इंश्योरेंस सारे इंपलॉयज़ की कीती जाऊगी। 1 लाख सरकारी नौकरी अगले 5 साल दी जाऊगी। 1 लाख तो बाद कोई सरकारी नौकरी दे ही नहीं सकता। असी जिन्हिया पोस्टा खाली है असी एफिशिएंसी चाहते हैं कि सरकार एफिशिएंसली चले तो जिन्हिया 1 लाख नौकरी असी कैंडिडेट असी कलैक्ट किया डाटा कि वो 1 लाख नौकरी असी देवांगे। जेड़े BEd ETD पास आउट है उन्होंने एक अपॉर्चुनिटी देवांगे। जिहड़ियां एप्लीकेशन आई हैं सरकार दियां बहुत लोगों ने अप्लाई किए पर हले प्रोसैस पूरा नहीं होया उन्हें इमीजिएटली असी इंप्लीमेंट करांगे। एक असी मैं वादा किया कि ट्रक यूनियनस बहाल कीतियां जाणगियां पर एक कमेटी बनी जाऊगी SDM दे थले जिते SDM हेड होगा ट्रक यूनियन का प्रधान होगा तो व्यापारियों का तो जिहड़ा व्यापारी है उन्हां दे नुमाइंदे होणगे। रेट सारा कुछ SDM की कमेटी सैट करेगी जिहदे नाल ट्रक यूनियन भी उन्हां दी मुश्किल भी हल होगी तो व्यापारियों की भी मुश्किल हल हो जूगी। असी नहीं चाहते कि कोई ना कोई एक्सप्लॉयट किया जाए। एक असी जिहड़े आंगनवाड़ी वर्कर है उन्हां नूं नर्सरी प्री नर्सरी का स्टेटस क्योंकि सारा काम ही आंगनवाड़ी वर्कर करते हैं तो प्री नर्सरी का स्टेटस उन्हां नूं टीचर का दिता जाऊगा। तो एक आशा वर्कर ऑनरेमियम वो असी वधावे 2500 तो वधा के उन्होंने वधाया जाऊगा। एक असी जिहड़ी वॉल्ड सिटी अमृतसर है जिवें मैं हैरीटेज स्ट्रीट बनाई है मैं पूरी वॉल्ड सिटी नूं हैरीटेज लुक देनी है पूरी अमृतसर गुरु की नगरी नूं वॉल्ड सिटी। एक असी गुरु रविदास जी महाराज का करालगढ़ पवित्र स्थान है बड़ी मेहनत ना बादल साहब ने डिजाइन कराया काम शुरू किया पर कांग्रेस पार्टी ने वह उत्थे ही रोक दिता एक इट नहीं लई। जिमें दुर्गियाना मंदिर नूं बादल साहब बनाया भगवान वाल्मीकि जी का पवित्र स्थान राम तीर्थ बनाया उवें गुरु रविदास जी महाराज का पवित्र स्थान पहले ही 2-1.5 साल के अंदर असी बहुत खूबसूरत बनावांगे। एक बहुत वड्डा डेस्टिनेशन करालगढ़ विच बनाया जाऊगा। जिहड़ी वर्ल्ड कप कबड्डी फिर तो शुरू की जाऊगी। एक थीन डैम जिते थीन डैम है आ एक इंडिया का मैगा टूरिस्ट कॉम्पलैक्स उत्थे होगा। मैगा टूरिस्ट उहदी स्केल हले तुसी विजुअलाइज नहीं कर सकते किन्ना वड्डा कॉम्पलैक्स उत्थे टूरिज्म मैं लगता नॉर्थ इंडियन इंडिया तो लोग उत्थे आया करनगे। असी मैं पिछली बार सरकार सी 2100 एकड़ असी पंजाब सरकार ने लै भी लिया सी बड़ा प्लैनिंग हो गई सी पर पिछले 5 साल इन्होंने कुछ नहीं किया
ਸੋ ਰਿਵਾਈਵ ਕਰਕੇ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਥੀਨ ਰੈਮ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਹੁਣ ਕੀਤਾ ਜਾਊਗਾ। ਇੱਕ ਨਿਊ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਵਿੱਚ ਮਾਰਵਾੜੀ ਘੋੜਿਆਂ ਦੀਆਂ ਰੇਸ ਕੋਰਸ ਬਣਾਇਆ ਜਾਊਗਾ। ਮਾਰਵਾੜੀ ਘੋੜੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਥਰਮ ਬ੍ਰੈਂਡ ਬਾਹਰੋਂ ਅਮਰੀਕਾ ਕਨੇਡਾ ਤੋਂ ਲਿਆਉਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ, ਆਪਣੀ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੀ ਬਰੀਡ ਹੈ ਮਾਰਵਾੜੀ। ਅਤੇ ਉਹ ਦੇਖੋਗੇ ਅਸੀਂ ਹਰ ਫਰਾਈਡੇ ਸੈਟਰਡੇ ਸੰਡੇ ਮਾਰਵਾੜੀ ਰੇਸ ਕੋਰਸ 'ਚ ਰੇਸਿਸ ਹੋਇਆ ਕਰਨਗੀਆਂ। ਅਤੇ ਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਮਨੀ ਜੋ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਥਰਮਰੇਡ ਕਲੱਬ ਦਾ ਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਮਨੀ ਹੈ ਉਹ ਤੋਂ ਦੁੱਗਣਾ ਹੋਊਗਾ। ਇੱਥੇ ਜੇ 1 ਕਰੋੜ ਰੁਪਇਆ ਸਿਰ 2 ਕਰੋੜ ਰੁਪਇਆ ਜਿਹੜੀ ਫਾਈਨਲ ਡਰਬੀ ਹੋਊਗੀ ਜਿਹੜੀ ਹਰ ਸਾਲ ਮਾਰਵਾੜੀ ਘੋੜਿਆਂ ਦੀ, ਅਤੇ ਉਹ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਡਿਵੈਲਪ ਕਰਾਂਗੇ। ਇੱਕ ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਪੂਰਾ ਜ਼ੋਰ ਲਾਊਂਗਾ ਆ ਜਿੰਨੀਆਂ ਆਪਣੀਆਂ ਨਦੀਆਂ ਸਤਲੁਜ ਬਿਆਸ ਇਹਦੇ 'ਚ ਇੱਕ ਦਾਣਾ ਪੋਲੂ ਇੱਕ ਮੈਂ ਕੱਪ ਪੋਲੂਸ਼ਨ ਦਾ ਨਹੀਂ ਅੰਦਰ ਜਾਣ ਦਿੰਦਾ। ਮੇਰੀ ਟੋਪ ਪ੍ਰਾਇਰਟੀ ਹੈ ਕਿ ਆ ਨਦੀਆਂ 'ਚ ਪਾਣੀ ਸਾਫ਼ ਕਰਨਾ। ਅੱਜ ਕੈਂਸਰ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਦਾ ਕਾਰਨ ਹੀ ਪਾਣੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਸਾਰਾ ਪਾਣੀ ਪੋਲੂਟੈਂਟਸ, ਸਾਰਾ ਬੁੱਢਾ ਨਾਲੇ ਦਾ ਪਾਣੀ, ਆ ਸਾਰੀ ਇੰਡਸਟਰੀ ਦਾ ਪਾਣੀ ਸਿੱਧਾ ਆਪਣਾ ਇਹਨਾਂ ਨਦੀਆਂ ਜਾਂਦਾ। ਇੱਕ ਬੂੰਦ ਪਾਣੀ ਦੀ ਅਸੀਂ ਪੋਲੂਟਡ ਪਾਣੀ ਨਦੀਆਂ 'ਚ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਦਊਂਗਾ। ਸਟ੍ਰਿਕਟ ਐਕਸ਼ਨ ਲਿੱਤਾ ਜਾਊਗਾ ਕੰਪਲੀਟ ਵਾਟਰ ਇਨਵਾਇਰਮੈਂਟ ਦਾ। ਦੂਜੀ ਗੱਲ, ਅਸੀਂ ਜਿੰਨੇ ਆਪਣੀ ਨਦੀਆਂ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਡੀਪ ਬੋਰ ਕਰਕੇ ਰੀਚਾਰਜਿੰਗ ਪਿਟਸ ਬਣਾਵਾਂਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਣਾ ਪਾਣੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਾਹਰ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਵੇਸਟ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਮੈਂ ਸਾਰਾ ਰੀਚਾਰਜ ਕਰਾਉਣਾ, ਪਾਣੀ ਐਕਟ ਬਣਾਵਾਂਗੇ, ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਘਰ ਬਣੂਗਾ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਉਹਨੂੰ ਰੀਚਾਰਜਿੰਗ ਵੈਲ ਬਣਾਉਣੀ ਪੈਣੀ ਹੈ, ਪਾਰਟ ਆਫ ਦਾ ਪਲਾਨ। ਕਿਉਂਕਿ ਰੀਚਾਰਜ ਪੰਜਾਬ ਤਾਂ ਬਚੂਗਾ ਜੇ ਆਪਾਂ ਪਾਣੀ ਰੀਚਾਰਜ ਕਰਕੇ ਆਪਾਂ ਆਪਣਾ ਪਾਣੀ ਉੱਤੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਈਏ। ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਚਾਂਸ ਹੈ, ਡਾਈਵਰਸੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਤਰਫ ਪੂਰਾ ਜ਼ੋਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਊਗਾ। ਐਥਨੋਲ ਇੰਡਸਟਰੀ ਮੈਂ ਇਨਕਰੇਜ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੇ 20% ਹੁਣ ਲਾਓ ਹੋਣਾ ਐਥਨੋਲ, ਮੈਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੂੰਗਾ ਕਿ ਸਪੈਸ਼ਲ 30-40% ਤੱਕ ਐਥਨੋਲ ਮਿਕਸ ਕੀਤਾ ਜਾਏ ਪੈਟਰੋਲ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਐਂਡ ਐਥਨੋਲ ਮੱਕੀ ਤੋਂ ਅਤੇ ਦੂਜੀਆਂ ਗ੍ਰੇਨਸ ਤੋਂ ਆ ਸਕਦਾ, ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਮਾਰਕੀਟ ਵੀ ਬਣ ਜੂਗੀ, ਇੱਕ ਡਾਈਵਰਸੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਦਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਇੱਕ ਓਪਰਚੁਨਿਟੀ ਬਣੂਗੀ ਐਥਨੋਲ। ਸੋ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਐਥਨੋਲ ਇੰਡਸਟਰੀ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਅਨਲੀਸ਼ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਇੱਕ ਅਸੀਂ ਗਵਰਨੈਂਸ ਰਿਫੋਰਮਸ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਨੂੰ ਸਟਰੈਂਥਨ ਕਰਾਂਗੇ। ਇੰਸਪੈਕਟਰੀ ਰਾਜ, ਹਰ ਜਿਹੜੇ ਸਰਕਾਰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਕਹਿੰਦੀ ਇੰਸਪੈਕਟਰੀ ਰਾਜ ਖਤਮ ਕਰਾਂਗੇ, ਪਰ ਕੀਤਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ। ਜੇ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਉਸ ਤਰਫ ਕੱਲੀ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੀ ਪਿਛਲੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਕੀਤਾ, ਅਸੀਂ ਗਵਰਨੈਂਸ ਰਿਫੋਰਮ ਲਿਆਂਦਾ ਐਕਟ ਹੀ, ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਡਿਫਰੈਂਟ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਹੀ ਮੈਂ ਸੈਲਫ ਅਟੈਸਟੇਸ਼ਨ 'ਤੇ ਕਰ ਦੇਣਾ। ਮੈਂ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਦਿੰਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਨਵੀਂ ਮਰਸਡੀਜ਼ ਕਾਰ ਲਓ, ਨੰਬਰ ਲੈਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ MBI ਉਹਦੀ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਕਰਦਾ ਆਇਲ ਵਰਥਨੈਸ, ਲੋੜ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਮਰਸਡੀਜ਼ ਨੇ ਬਣਾਈ ਹੈ, ਫਿਰ ਕਿਉਂ MBI ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ। ਬੋਇਲਰ ਕਿਸੇ ਇੰਡਸਟਰੀ ਲਾਉਣਾ ਹੈ, ਬੋਇਲਰ ਨੂੰ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਬੋਇਲਰ ਇੰਸਪੈਕਟਰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਸਰਟੀਫਾਈ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ। ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਜਿਸ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਦੇ ਬੋਇਲਰ ਅੱਜ ਮੰਨ ਰਿਹਾ, ਇੰਸਪੈਕਟਰ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਉਹ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਬਾਰੇ। ਸੋ ਹੁਣ ਜਿੰਨੀਆਂ ਆ ਇੰਸਪੈਕਟਰ ਆ ਹੈਗੇ ਬਿਲਕੁਲ ਖਤਮ, ਇੰਡਸਟਰੀ ਦਾ ਮਾਲਕ ਆਪ ਲਿਖੂਗਾ ਕਿ ਮੇਰਾ ਬੋਇਲਰ ਐਜ ਪਰ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਸਪੈਸੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਫੁੱਲ ਕਿ ਸਹੀ ਹੈ, ਐਫੀਡੇਵਿਟ ਆਪਣਾ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਦੇ ਦੂਗਾ, ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਟਰੱਸਟ ਕਰਾਂਗੇ। ਮੇਰਾ ਜਿਹੜਾ ਗੇਮ ਹੈ ਟਰੱਸਟ ਯੋਰ ਸਿਟੀਜ਼ਨਸ, ਜੇ ਉਹਨੇ ਕੋਈ ਗਲਤ ਕੀਤਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਫਸਜੂਗਾ, ਕਿਉਂ ਉਹਨੇ ਉਹਨੂੰ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਦਿੱਤਾ। ਉਵੇਂ ਨਕਸ਼ੇ ਹੈ, ਕਿਉਂ ਤੁਸੀਂ ਮੋਹਾਲੀ ਪਹਿਲੇ ਇੱਥੇ ਨਕਸ਼ੇ ਪਾਸ ਕਰਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਡਾ ਆਰਕੀਟੈਕਟ ਸਰਟੀਫਾਈ ਕਰ ਦੂਗਾ ਕਿ ਮੈਂ ਨਕਸ਼ੇ ਐਜ ਪਰ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਰੂਲਸ ਨਾਲ ਬਣਾਏ, ਦੈਟਸ ਇਟ, ਇਕੱਲਾ ਕਾਪੀ ਸਬਮਿਟ ਕਰ ਦਿਓ ਨਕਸ਼ੇ ਪਾਸ ਤੁਹਾਡੇ। ਜੇ ਗਲਤ ਬਣਾਏ ਹੋਣਗੇ ਉਹ ਆਰਕੀਟੈਕਟ ਦਾ ਲਾਇਸੈਂਸ ਜਾਊਗਾ, ਆਪਾਂ ਦਫ਼ਤਰਾਂ ਦੇ
क्यों जाना। सो मेरा जो थ्रस्ट है असली इंस्पेक्टरी राज थोड़ी आने वाली सरकार खत्म करूगी। आज जड़े हर महीने हर दिवाली आ गई किसी दशहरा आ गया दुकाना से जाके पैसे कट्ठे कर लेंगे है किसी इंस्पैक्टर राज होगी क्योंकि असी उन्होंने रोल ही असी बदल देना सारे का रोल ही नहीं होना उन्होंने जोड़ा है जरा जिस तरीके काम चल रहा है। एक असी स्पोर्ट्स के तरफ पूरा ध्यान देना है। 10 खेडा चुनांगे पंजाब दियां ते मैं पूरा जोर ला के अगले ओलंपिक्स विच घट तो घट 30-40% इंडियन टीम अपने पंजाब तो खड़ी करनी है। तुसी देखे होना जिनी हॉकी स्टेडियम है बनाए उहदा असर की होया कि 11 मैंबर टीम विचों 9 इंडियन हॉकी टीम दे पंजाबी है। सो मैं शूटिंग है जिमें रैसलिंग है जिमें बॉक्सिंग है जिमें हॉकी है एजिया 10 स्पोर्ट्स असी देखांगे कि स्पोर्ट्स से कॉन्सनट्रेट करना है उन्हों की वर्ल्ड क्लास भाई कोचिंग का खर्चा सारा पंजाब सरकार का ट्रेनिंग का खर्चा पंजाब सरकार का इक्विपमेंट का खर्चा पंजाब सरकार का। तो असी टैलेंट नू हंट करके असी अपनी पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ स्पोर्ट्स असी उन्हें लिया के ते उहदे च उन्हूं असी ट्रेन करांगे ते जिहड़ा ओलंपिक मैडल जितूगा 7 करोड़ रुपया असी उहदा अलाम उहदा प्राइज मनी रखांगे। एक असी जिन्हें एक्रेडिट प्रेस वाले है थोड़े वास्ते भी है एक तो लाइफ इंश्योरेंस थोड़ी कोई ट्रक ट्रुकने थले देता कोई गल नहीं लाइफ इंश्योरेंस थोड़ी एक्सटेंड अपना एक्सटेंड इंश्योरेंस लाइफ इंश्योरेंस होगी मेडिकल इंश्योरेंस ते पेंशन स्कीम जेड़ी जेड़े क्रेडिटेड हैगे उन्हां वास्ते असी आ तीन चीज़ां लैके आ रहे हैं ਵਧਾ ਲਾਂਗੇ ਰਕਮ ਵਧਾ ਹੈ ਕੀ ਸਰ ਐਕਸਪੈਂਡ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਐਕਸਪੈਂਡ ਕਰੋਗੇ ਨਾ ਘੱਟ ਹੈ ਬਹੁਤ ਐਕਸਪੈਂਡ ਵਧਾਵਾਂਗੇ ਕਿ ਘਟਾ ਘਟਾਉਂਦੇ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਮਾਧਵ ਸਾਹਿਬ ਟੋਟਲ 3200 ਪੱਤਰਕਾਰਾਂ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਜੀ ਵਿੱਚ ਐਕ੍ਰੀਡੇਟਡ ਵਿੱਚ ਜੋ ਜੈਰੋ ਕਾਰਡ ਵਾਲੇ ਜੀ एक असी मिनोरिटी कमीशन क्रिश्चियन कम्यूनिटी वास्ते क्रिश्चियन वेलफेयर बोर्ड जो क्रिश्चियन कम्यूनिटी की जो समस्या होगी वो उन्होंने देखना। एक जैन वेलफेयर बोर्ड जैन कम्यूनिटी वो भी मिनोरिटी चाहती है। एक मुस्लिम डिवेलपमेंट बोर्ड वेलफेयर बोर्ड कम्यूनिटी के सारे मसले वो वेलफेयर बोर्ड समस्या सुनूगा भी तो हल भी कराऊगा। तो जिथे जिथे ग्रेवयार्ड उन्होंने कब्रस्तान की बहुत ज़्यादा क्रिश्चन तो मुस्लिम भाईचारा की डिमांड है। मैं एक साल के अंदर जिस जिस जगह पर क्रिश्चन तो मुस्लिम भाईचारा रहा है उन्होंने ग्रेवयार्ड भावें पंजाब सरकार को जमीन लैके लेने पैन असी जमीन लैके ग्रेवयार्ड्स बनावांगे उन्होंने वास्ते क्योंकि अज मैं बहुत वड्डी मुश्किल मैनू बहुत क्रिश्चियन भाईचारा तो मुस्लिम भाईचारा मैनू मिले तो उन्होंने आ बहुत वड्डी मंग उन्हां दी है। तो आ साडी प्रायोरिटी रहेगी दो वेलफेयर बोर्ड तो ते गाड़िया वेलफेयर एक असी बाजीगर ते गाड़िया वेलफेयर बोर्ड जिहड़ा साडा बोर्ड है कम्यूनिटी वाइज बेसिकली जो जो कम्यूनिटीज़ है उन्हां दे वेलफेयर बोर्ड बना के उन्हां दीआं समस्या सरकार नाल तालमेल होए जिमें इंपलॉयज़ वेलफेयर बोर्ड है जिहड़े साडे इंपलॉयज़ वेलफेयर बोर्ड होगा सारिया इंपलॉयज़ दीआं इशूज़ उन्हां बोर्ड कोले जाणगीआं वो साडे कोले लैके आउणगे। सो मेरा मतलब है एक कॉम्प्रीहेंसिव ओवरऑल कम्यूनीकेशन जिहड़ा जनता ते सरकार नाल असीं लगातार तालमेल रखना है। आ पिछले 5 साल मंगू नहीं कि मुख्यमंत्री मंत्री मिले नहीं पुलिस नूं डायरेक्शन सी कि लाठीचार्ज करो लत्तां भन्नो भजाओ वो साडी पॉलिटिक्स नहीं है। वड्डे बादल साहब ने जिन्हें 5 बार राज किया मुख्यमंत्री रहे वो जनता दे मुख्यमंत्री रहे सरकार जनता दी सी
उस ही वड्डे बादल साहब की फिलोसफी ते चलन वाली आ सरकार है। थ्रू सोलर आज सोलर एनर्जी 3 करोड़ रुपया मेगावाट सोलर से 2.5 भी हूँ तो 2.5 से भी आ गया एंड इस रेट से इन्ना 15,000 मेगावाट के प्लान लाओगे 2 करोड़ पर मेगावाट मीनस 10,000 मेगावाट का पावर प्लांट 20,000 करोड़ का ही बनना है 1.5 साल की सबसिडी। सो मेरा एम है अपनी सबसिडी बिल टेक्नोलॉजी नाल घटा के वह पैसा यूज करो डिवेलपमेंट जो थोड़े को 10,000 करोड़ वेला हो जाता ना देखो बहुत कुछ कर सकते हो। मैं अज अनाउंस कर रहा है साडे मैनिफेस्टो भी है कि शराब की कारपोरेशन बनाई जाऊगी रेत का भी कारपोरेशन बनाई जाऊगी। गवर्नमेंट कारपोरेशन विल रन द एल्कोहल बिजनेस एंड जरा अपना रेत है गवर्नमेंट कारपोरेशन ड्रग कंट्रोल बोर्ड असी कारपोरेशन स्टॉक यार्ड खोल दूंगी तो स्टॉक यार्ड तो ले सकोगे। सुखबीर जी तुसी ਮੁਲਾਜ਼ਮਾਂ ਵਾਸਤੇ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ ਜਿਹੜੀ 2004 ਤੋਂ ਪੈਨਸ਼ਨ ਦੇਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਇਹਦਾ ਪੈਸਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਣ ਜਾਣਾ ਹੈਗਾ ਮੁਲਾਜ਼ਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਭਰਮ ਭੁਲੇਖਾ ਹੈਗਾ ਵੀ ਬਾਦਲ ਸਾਹਿਬ ਸਹੀ ਗੱਲ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਜਾਂ ਸਿਰਫ ਲੋਲੀਪੌਪ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਕਿ ਅੱਜ ਤੱਕ ਮੈਂ ਜੋ ਕਿਹਾ ਉਹ ਕੀਤਾ ਹੈ ਆਹ ਰੈਪੂਟੇਸ਼ਨ ਹੈ ਐਂਡ ਰੈਪੂਟੇਸ਼ਨ ਅਸੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਪਾਰਟੀ ਹੈ ਅਸੀਂ ਰਹਿਣਾ ਇੱਥੇ ਹੈ ਅੱਜ ਸਾਨੂੰ ਕਿਉਂ ਟਰੱਸਟ ਕਰਦੇ ਲੋਕ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਜ਼ਬਾਨ ਦੇ ਪੱਕੇ ਹਾਂ। ਪਿਛਲੀ ਵਾਰ ਵੀ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਆਟਾ ਦਾਲ ਸਕੀਮ ਅਨਾਊਂਸ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿਵੇਂ ਹੋਊਗਾ ਜੋ ਟਿਊਬਲਾਂ ਦੇ ਬਿੱਲ ਅਨਾਊਂਸ ਕੀਤੇ ਸੀ ਉਦੋਂ ਕਿਵੇਂ ਹੋਊਗਾ। ਅਸੀਂ ਲਾਗੂ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕੀਤਾ ਹੋਰ ਕਿਉਂ ਅਸੀਂ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਨਾ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਹੈ। ਸੁਖਬੀਰ ਜੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਕੀ ਬਾਤ ਕਰੇ ਜਾਂ ਕਾਂਗਰਸ ਕੀ ਬਾਤ ਕਰੇ ਉਹਨੇ ਮਹਿਲਾਓਂ ਕੇ ਉੱਪਰ ਜ਼ੋਰ ਦਿਆ ਹੈ ਕਿ ਮਹਿਲਾਓਂ ਕੇ ਲਈ ਇਹ ਕਰੇਂਗੇ 1,000 ਰੁਪਏ ਦੇਂਗੇ 2,000 ਰੁਪਏ ਦੇਂਗੇ ਆਪਕੇ ਮੈਨੀਫੈਸਟੋ ਮੇਂ ਕੋਈ ਮਹਿਲਾਓਂ ਕਾ ਜ਼ਿਕਰ ਨਹੀਂ। ਆਪਨੇ ਸੁਣਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਮੈਨੇ ਬੋਲਾ 2,000 ਰੁਪਿਆ ਜੋ ਆਟਾ ਦਾਲ ਸਕੀਮ ਕੇ ਅੰਦਰ ਮਹਿਲਾਏ ਹੈ ਉਹ ਉਨ ਪਰਿਵਾਰ ਕੋ 2,000 ਰੁਪਿਆ ਮਹੀਨੇ ਕਾ ਰਸੋਈ ਖਰਚ। ਦੇਖੋ ਐਚੀ ਮੈਂ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਜ਼ੋਰ ਹੈ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਜਨਰਲ ਕੈਟੇਗਰੀ ਦੇ ਵੀ ਗਰੀਬ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਇੰਕਲੂਡ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ 2,000 ਰੁਪਏ ਕੀਤਾ ਹੈ ਲੜਕੀਆਂ ਵਾਸਤੇ ਨੀਲਾ ਕਾਰਡ ਰੱਖਿਆ ਹੈ ਨੀਲੇ ਕਾਰਡ ਵਿੱਚ ਜਨਰਲ ਗਰੀਬ ਵੀ ਆ ਜਾਂਦੇ ਹੈ ਓ ਬੀ ਸੀ ਗਰੀਬ ਵੀ ਆ ਜਾਂਦੇ ਅਤੇ ਵੀਕਰ ਸੈਕਸ਼ਨ ਸਾਰੇ ਆ ਜਾਂਦੇ ਹੈ ਉਵੇਂ ਜਿਹੜਾ ਲਾਈਫ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੈਡੀਕਲ ਇੰਸ਼ੋਰੈਂਸ ਆ ਉਹ ਸਾਰਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਆ। ਸੋ ਮੇਰੀ ਸੋਚ ਹੈ ਗਰੀਬ ਭਾਵੇਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਆਪਣੇ ਸੈਕਸ਼ਨ ਦਾ ਹੋਏ ਪਰ ਗਰੀਬ ਨੂੰ ਗਰੀਬ ਹੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਜਿਹੜੀ 14,000 ਕਰੋੜ ਦੀ ਸਬਸਿਡੀ ਹੈ ਆਈ ਵਿਲ ਟਰਾਈ ਟੂ ਗੈਟ ਇਟ ਡਾਊਨ ਐਜ ਲੋ ਐਜ ਪੋਸੀਬਲ ਦੈਟ ਵਿਲ ਬੀ ਦ ਸੇਵਿੰਗ ਕੈਸ਼ ਸੇਵਿੰਗ। ਸੈਕਿੰਡ ਲਿਕਰ ਕਾਰਪੋਰੇਸ਼ਨ ਇਜ਼ ਗੋਇੰ ਟੂ ਬੀ ਥਰਡ ਸੈਕਿੰਡ ਐਕਸਾਈਜ਼ ਰੈਵਨਿਊ ਇੱਕ ਕੰਪਲਾਇੰਸਿਸ ਜਿਹੜੀ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦੱਸਾਂ ਪਿਛਲੀ ਵਾਰ ਜਿਹੜੀ ਐਕਸਾਈਜ਼ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਯਾਦ ਕਰੋ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜਦੋਂ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ 2002 'ਚ ਬਣਿਆ 2,000 ਕਰੋੜ ਰੁਪਇਆ ਐਕਸਾਈਜ਼ ਤੋਂ ਆਉਂਦਾ ਸੀ ਜਦੋਂ 2007 'ਚ ਗਿਆ ਉਦੋਂ ਵੀ 2,000 ਕਰੋੜ ਹੀ ਸੀ ਅਸੀਂ 2007 'ਚ ਆਏ 2,000 ਤੋਂ ਵਧਾ ਕੇ
साढ़े पांच हजार करोड़ रुपये लगे जिहड़ा वैट सी जो 2007 च आए 5000 करोड़ रुपया वैट सी जो 2017 च गए 20000 करोड़ रुपया साल का वैट करता सी असी मैनेजमेंट असी सरकार चलाई मैं तैयू क्या रेवन्यू इनक्रीज किया लीकेज खत्म इन्होंने लीकेज इन्होंने की किया लुटते हैं हूँ की है 24 करोड़ रुपये रेते तो खाई जाता है इतने कोई कंट्रोल ही नहीं है लुटन से लगे है कोई कंट्रोल कमांड सिस्टम नहीं है बादल सर नीरज न्यूज एटीन से मेरा सवाल है अरविंद केजरीवाल ने आरोप लगाया है कि तमाम जो पार्टियां हैं उनकी पार्टी को हराने की कोशिश कर रही है और आपने अभी थोड़ी देर पहले कहा कि आपकी सरकार बनेगी तो भाईचारे की सरकार होगी अरविंद केजरीवाल ने आशंका जताई है कि पंजाब में हिंदुओं की सुरक्षा को खतरा हो सकता है आतंकवाद का दौर दोबारा नहीं आना मैं वही बोलना चाहता हूँ जो मैं आपको पहले बताया ये जो पार्टियां हैं ये भाइयों को लड़ाना चाहते हैं ये अरविंद केजरीवाल की बात कहनी कि हिंदुओं को खतरा है इसका मतलब क्या करना वो हिंदू सिख में डिवाइड करना चाहता है इससे बुरी बात क्या हो सकती है पंजाब एक ऐसा सूबा है जहां हिंदू सिख मुस्लिम ईसाई भाई भाई रह के जाग रहते हैं अकाली दल की सोच है बीएसपी अकाली दल की सोच है कि हम इकट्ठे रहें इन पार्टियों की सोच है क्योंकि हमने एक सेक्शन का डायरेक्शन आए जिवे क्रिमिनल मेरी गल सुनो मैं जो कर रहे हैं जिवे इलेक्शन कमीशन ने जेडे क्रिमिनल है जेडे कन्विक्ट हो गए है वो 6 साल इलेक्शन नहीं लड़ सकते उवें इन्हों इलेक्शन कमीशन चाहिए जोड़ा मैनीफेस्टो होए जी पार्टी तुम 100% आखो 75% कर लो भावें 75% तो घट करूगी और 6 साल इलेक्शन नहीं लड़ सकती लोकसभा मैं तो चाहिए फिर अपने आप ही सारिया टीका होनी दूसरी चीज बीजेपी जिस तरह क्या कि सिर वड्या जाए ते अमन भाईचारा खराब नहीं होने देवांगे बीजेपी भी मैनीफेस्टो रिलीज करती है कि साड़ी प्रायोरिटी हैगी है अमन भाईचारा पर वो नाले गल करती है कि एंटी कन्वर्जन असी लॉ लेके आवांगे और तुसी मुस्लिम वेलफेयर क्रिश्चियन वेलफेयर बोर्ड ले आंदी गल करदे हो फिर इहदे विच जिहड़ा कंट्रास्ट है सी मैं दूजी पार्टियां दी सोच बारे तुहानू पता ही है अकाली दल दी सोच है क्योंकि अकाली दल पंजाबियां दी पार्टी है साडे वास्ते पंजाब सारा कुछ है इन्हां वास्ते पंजाब एक मोहरा है ये ठीक है मिली नहीं मिली साड़ी तो जान पंजाब वास्ते है बीजेपी की जान पंजाब वास्ते जाऊगी असी अपने गुरुआं दे दसे हो रस्ते चलने वाली पार्टी है सरबत दे भरे दी पार्टी ताइयों बादल साहब 5 बार मुख्यमंत्री तां बने क्योंकि सारे धर्मां दे लोग विश्वास करते हैं कि बादल साहब ते अकाली दल दी सोच भरावां नूं इकट्ठे करना है हुणी केजरीवाल ने हुणी बयान दिता तुसीं क्या कि वह कहता हिंदू परिवार सुरक्षित नहीं रहेंगे तो बीजेपी ने तुसीं क्या असी की चीज़ा कीतियां आ सारिया चीज़ा भाईचारे नूं तोड़न वाली गल है अज ताइयों मैं कहना जे पंजाब नूं बचाउणा है पंजाबियों की अपनी पार्टी नूं तगड़ा करो आ पंजाब नूं जोड़ के रखू आ सारिया ने पंजाब नूं तोड़ देना जिवें दूजे सूबे लड़ाई हुंदी है ਉਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਕਰਾਉਣੀ ਹੈ ਬਾਦਲ ਸਾਹਿਬ ਇੱਕ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਇੰਪਲਾਈਜ਼ ਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਯਾਨੀ ਪੈਨਸ਼ਨ ਸਕੀਮ ਦੇ ਬਾਰੇ ਬਾਦਲ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਉੱਤੇ 1982 ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ ਕਾਲਜ ਦੇ 150 ਦੇ ਲਗਭਗ ਕਾਲਜਾਂ ਦੀਆਂ ਪੋਸਟਾਂ ਸੀਗੀਆਂ ਉਹ ਗ੍ਰਾਂਟ ਰਿਲੇਟਡ ਅਧੀਨ ਆਈਆਂ ਮੁੜ ਕੇ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਵੀ ਅਕਾਲੀ ਸਰਕਾਰ ਵੇਲੇ ਸਰ ਹੋਈ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਰ ਪੈਨਸ਼ਨ ਦੀ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਸੀ ਉਹ ਇੰਪਲੀਮੈਂਟੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੋਈ ਪਰ ਤੁਹਾਡੀ ਸਰਕਾਰ ਵੇਲੇ ਸਰ ਉਹਦੀ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਸੀਗੀ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਏਡਡ ਕਾਲਜਾਂ ਨੂੰ ਪੈਨਸ਼ਨ ਦੇਣ ਦੀ ਉਹ ਵਾਪਸ ਲੈ ਲਈ ਗਈ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਪੈਨਸ਼ਨ ਸਕੀਮ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਇੱਕ ਤੁਹਾਡੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਵਾਲੇ ਉਹ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਵਾਪਸ ਰਿਆ ਗਿਆ ਯਾਰ ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਐਗਜ਼ੈਕਟ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਉਦੋਂ ਕੀ ਹੋਇਆ ਪਰ ਆ ਜੋ ਕਮਿਟਮੈਂਟ ਮੈਂ ਦੇ ਰਿਹਾ ਇਟ ਇਜ਼ ਮਾਈ ਕਮਿਟਮੈਂਟ
एक असी मैं दो तीन गल्लां होर दसना चाहना है। एक असी कंस्ट्रक्शन लेबर का हर शहर में शैड बनाया जाऊ कंस्ट्रक्शन लेबर क्योंकि उन्होंने नहीं बहुत जगह तो है नहीं जो है एक हैगा एक वक् वक् जिहड़ियां जिवें परवांचल भाईचारा है उन्होंने बोर्ड बनूगा वेलफेयर गुजर भाईचारा है उन्हों का बोर्ड बनूगा क्योंकि आ छोटी छोटिया कम्यूनिटीज़ है जिन्हों अपनी आवाज़ उठाने वास्ते कोई जगह चाहिए है। सो असी आ वेलफेयर बोर्ड बने जिवें खटी करेकर भाईचारा गाडरिया जिवें उन्हों का बना के वेलफेयर बोर्ड घट तो घट उन्हों की कनैक्शन सरकार ना जुड़ूगी Which constitution? The CM never, nor any cabinet ministry, but they are for the Punjab welfare. And in fact, Shromani Akali Dal was the biggest brother in the alliance. But now they are coming with a big brother in their own alliance. Sir, so best of luck to them. आम आदमी पार्टी दे एक्स मेंबर पार्लियामेंट जो आम आदमी पार्टी दे मेंबर पार्लियामेंट खालसा जी आज श्रोमणी अकाली दल च आए हैं मैं उन्होंने वापस आए हैं ते आज उन्होंने मैं जी आए कहना है हुण श्रोमणी अकाली दल दे जिहड़े साढ़े पुराने साथी रहे थोड़ा बाईपास गए से हम मेन रोड दे अच्छा बड़े काबिल है बहुत काबिल है बड़े चंगी एडवाइजेज इन्हों की रही है तो सानू पार्टी नू इन्हों का बहुत वड्डा फायदा होना है इन्हों के नाल एक नाल हाँ जी मान साहब पंजाब तो पंजाबी के भले वाले सारे आ रहे हैं ਮਹਿਪਾਲ ਸਿੰਘ ਬਾਦ ਸਾਹਿਬ ਆ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਪੁਰਾਣੇ ਸਾਥੀ ਹੈ ਮਹਿਪਾਲ ਥੈਂਕ ਯੂ ਰਿੱਕੀ ਵਾਲੀਆ ਜੀ ਰਿੱਕੀ ਵਾਲੀਆ ਜੀ ਉਹ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਫਤਿਹਗੜ੍ਹ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਉਹ ਵੀ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ 'ਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਏ ਆ ਇਹਨਾਂ ਜੀ ਆ ਕਹਿੰਦਾ ਥੈਂਕ ਯੂ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਭਲਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਬੋਲਿਆ ਰਾਜੇ ਫਨਾ ਇੱਕ ਇੱਕ ਦੋ ਸੰਸਥਾ ਇੱਥੇ ਆਈਆਂ ਆੜਤੀ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨ ਤੇ ਵਪਾਰੀ ਆੜਤੀ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨ मेरे नाल राइट ते अमित कपूर जी है जो पंजाब व्यापारी मंडल व्यापार मंडल पंजाब
पूरे पंजाब च इन्हां दी व्यापारियों की एक ऑर्गनाइजेशन है पंजाब व्यापार मंडल पंजाब, वो मेरे नाल बैठे है, वो फुल सपोर्ट अकाली दल नूं व्यापारियों तरफ। अमित कपूर जी थोड़े गल भी कर लेना, अमित कपूर। सत श्री अकाल सारे दोस्तों नूं, जिन्हें भी भाईचारा साडा प्रेस तो आया मीडिया तो आया, मैं उन्हां दा इत्थे बहुत बहुत धन्यवाद करदा। बादल साहब ने बहुत सारिया डिटेल साढ़े व्यापारियों दी प्रॉब्लम हल करन दा वादा कीता है, वादा नहीं सानू तो उम्मीद सी भी कदों साडा राज आऊगा, कदों बादल साहब का राज आऊगा और असी व्यापारी जिहड़ा सुख का साह लवांगे। बहुत ही मुश्किल दे विचों साडा पिछला दौर निकलिया जदों अपना कोरोना का टाइम जिहड़ा आया, और असी उदों लोकी सड़कां ते खड़ के चीका मारिया करदे सीगे कि जे बादल साहब अज हुंदे तां सानू इह टाइम नहीं सी देखना पैना। पर चलो जो भी होया अच्छा होया, टाइम आ गया, हुण असी जिहड़ा है फुल सपोर्ट जिहड़ा साडे व्यापारी जिहड़ा है वह दूसरे सरकारां दा सारयां दा देख चुके हैं। अज जिहड़ा है व्यापारियों ने पूरा अपना मन बना लिया कि असी जिहड़ा है एक एक वोट जिहड़ा है अकाली दल बसपा दे खाते पावांगे, और आने वाले टाइम दे विच जिहड़ी सरकार बनूगी व्यापारियों का जिहड़ा है हल, हर मुश्किल जिहड़ी है साडी जो भी प्रॉब्लम होणगीआं हल होणगीआं। थैंक यू। पंजाब दा प्रधान है जी, मैं पंजाब दा प्रधान। एक मिनट, दूजे पासे मेरे नाल हैगे आड़ती एसोसिएशन पंजाब दे प्रधान रविंदर चीमा जी। आड़तियों वास्ते असी आ भी कमिटमेंट की है कि 2.5% उन्हों का जिन्ना कमीशन आड़तियों वध्या या मिलया है सारे ही बादल साहब देंदे रहे, ते चीमा साहब आड़ती एसोसिएशन पंजाब दे प्रधान वो अनाउंस कर गए। बहुत धन्यवाद जी। मैं आड़ती एसोसिएशन वालों तुहाडा सारयां दा धन्नवाद करदा, और खास तौर पर प्रधान साहब सर सुखबीर सिंह जी बादल साहब का धन्नवाद इस लई करदा कि साडी आड़त पहला 1.5% हुंदी सी, बादल साहब ने 2 कीती, 2 तों बाद फिर 10 सालां बाद असीं दुबारा बेनती कीती कि 2.5% आड़त होनी चाहीदी है, उदों किसे इक स्टेट ने 2.5 कीती सी, ते बादल साहब ने उदों कहा सी कि जे किसान दा कोई नुकसान नहीं तो मैं आड़तियों की आड़त वधाउण च मैनूं कोई संकोच नहीं। उन्हां अपने ऑफिसर तो रिपोर्ट लई, उन्होंने कहा सी सरकार वल्लों कोई नुकसान नहीं, किसान नूं कोई नुकसान नहीं, पर कांग्रेस सरकार ने आके साडी जिहड़ी उह 2.5% आड़त सी जिहड़ी रूलां च है, एक्ट च है, जो एक्ट बादल साहब वेले बणिया सी उस एक्ट च 2.5% है, लेकिन सानूं पर क्विंटल दे उत्ते जिहड़ा लैण दा साडी फर्दर इनक्रीज़ खत्म हो गई। तो बादल साहब ने वादा किया कि कानून अनुसार, मैनीफेस्टो च भी पाया इन्हों का धन्यवाद कि कानून अनुसार 2.5% जी आड़त है वो पंजाब सरकार देगी। अगर केंद्र सरकार ने कोई गिदड़ चिट्ठी भेजी है तो उन्होंने दसिया जाएगा कि ये स्टेट्स परव्यू का सबजैक्ट का मतलब खेतीबाड़ी महकमा है, ये केंद्र सरकार की कोई चिट्ठी जी है वो लागू नहीं की जाएगी। दूसरा जिहड़ियां उस वेले सहूलतां बादल साहब ने सानू दित्तियां सी कम्यूनिटी सेंटर बनाउण लई मजदूरां दा, मंडी मजदूरां दा ते आड़तियां दा इकट्ठा, वह इन्हां ने अनाउंसमेंट कीती सी, और वह अनाउंसमेंट उदों कांग्रेस सरकार ने आके रोकती, कोई साडा इक कम्यूनिटी सेंटर बनिया, सिर्फ समाणे च दूजा नहीं बन दिता कांग्रेस सरकार ने। वह भी वादा प्रधान साहब ने कीता कि जदों साडी सरकार आएगी कम्यूनिटी सेंटर जिहड़े आ बनाए जाणगे, जो अदायगी बारे भी कानून ने, जो एक्ट मुताबक अदायगी का कानून हाई कोर्ट ने स्टैंप ला के किसान नूं मर्जी दित्ती हुई है, वह भी बादल साहब ने कहा कि जो एक्ट मुताबक जो कानून ने वो लागू किए जाएंगे, किसी भी केंद्र सरकार की किसी चिट्ठी उन्ना चिर इंप्लीमेंट नहीं किया जाएगा जिन्ना चिर उन्होंने परव्यू के नहीं आती होगी। असी बादल साहब का धन्यवाद करते हैं, तो मैं अपनी संस्था आड़ती एसोसीएशन पंजाब वालों अपने सारे साथियों की राय नाल श्रोमणी अकाली दल ते बहुजन समाज पार्टी के उम्मीदवारों का समर्थन का ऐलान करदा। मेरा हर मंडी प्रधान मंडी मंडी जाके हर हल्के दे MLA दे उम्मीदवार नाल खड़ेगा। इन्नियां बेनतियां करदे पंजाब वासियों नूं भी अपील करदे आ कि पंजाब दी पार्टी है, पंजाबियों का कल्चर जानदी है। केजरीवाल ने एक बयान दिता है आके बहुत वड्डा, जिन्हों वो बयान समझते हैं कि असी जो विदेशों च गए है नौजवान रुजगार लई असी वापस लेके आवांगे, पर जो पंजाब दे कल्चर नूं जाणदा हुंदा तां इह गल जिहड़ी ना कहिंदा, इह कहिंदा कि असी इत्थे रुजगार पैदा करांगे। पंजाब तों बाहर जाण लई जो स्कीम अकाली दल लैके आया है, अज नौजवान जिहड़ा पंजाब दा
वो चाहता है कि क्योंकि आबादी ज्यादा रुजगार इतने घट है असि उन्होंने देशों जाके रुजगार करिए जिथे आबादी घट है। बहुत धन्यवाद। धन्यवाद सुमन साथियों। हम बहुजन समाज पार्टी आदरणीय बहन कुमारी मायावती जी की तरफ से केवल एक चीज कहना चाहते हैं कि कांग्रेस ने पूरे भारत में मजदूरों को गरीबों को हमेशा रगड़ने का काम किया है और पूरे भारत में पहल शुरुआत अगर किसी ने की थी बहुजन समाज पार्टी ने उत्तर प्रदेश से कांग्रेस को भगाने की थी। कांग्रेस की जड़ों में अगर पानी डालने का काम किया था तो उत्तर प्रदेश से शुरुआत की थी बहुजन समाज पार्टी ने। और सम्मानित साथियों पंजाब के अंदर हमारा जो आगमन 2018 में हुआ है 19 से हमने शुरू किया है और इस बार शिरोमणि अकाली दल बसपा के गठबंधन की जो बुनियाद रखी गई है न्यू रखी गई है वो कांग्रेस की जड़ों में नमक डालने के लिए रखी गई है। कांग्रेस हमेशा के लिए यहाँ से समाप्त हो जाएगी और निश्चित तौर पर गरीबों के अधिकार जो कांग्रेस ने गरीबों का खून पी करके गरीबों को रगड़ करके यहाँ पे सरकार चलाने का काम किया है वो अकाली दल आदरणीय श्री सुखबीर सिंह बादल जी ने जो घोषणा की है और जो निश्चित तौर पर अकाली सरकार में देखने को भी मिली है प्रकाश सिंह बादल जी के समय में जो मुख्यमंत्री थे उस टाइम देखने को मिली है। जितने भी पावर हाउस बने हैं वो अकाली सरकार में बने हैं। सड़कों का जो जाल बिछाया गया है वो भी अकाली सरकार में बिछाया गया सम्मानित साथियों। और आम आदमी पार्टी के लिए मैं केवल इतना कहना चाहूंगा कि केजरीवाल ने जो पूरे पंजाब में एक मुद्दा है नशे का केजरीवाल ने तो पहले ही एक उपस्थिति जाहिर कर दी कि भगवत मान को जो नशीला मुख्यमंत्री का चेहरा उन्होंने दे करके एक इशारा कर दिया कि पंजाब में नशा खत्म करने नहीं नशे को लागू करने के लिए केजरीवाल उपस्थिति अपनी दर्ज कराने जा रहे हैं। और निश्चित तौर पर मैं पूरा विश्वास दिलाना चाहता हूं कि बहुजन समाज पार्टी आदरणीय श्री सुखबीर सिंह बादल जी के साथ कंधे से कंधा मिला करके आदरणीय बहन जी के आदेशों के अनुसार पूरी पार्टी पूरा कैडर खड़ा है और मजदूरों के हित में बैकवर्ड के हित में जो योजनाएं लागू होंगी उनका पूरा लाभ गरीबों के हित में गरीबों को मिलने का काम होगा। सर वीआईपी कल्चर क्यों चुका है? मैं आठ पेंशन ले रहे हैं कि एमएलए हर बार मुद्दा उठता है। एक मैं थोनू गल दसदा है जेड़ा तुसी गल करदे हो आठ पेंशन अब बिल्कुल गलत है। मैं या कोई एक पेंशन ले सकता है जे असीं जित जांदे हां कोई पेंशन नहीं है। बादल साहब 10 या 12 बार MP MLA बने हैं हले तक पेंशन नहीं उन्होंने दी। पेंशन क्यों मिलूगी? पेंशन तो रिटायर से होंगी है। आप पेंशन मंगी जाने जे तुम मैं प्रूव कर दो मैं सियासत छड़ दूंगा। जे तुम प्रूव करता तो नहीं तुसी अपना मीडिया छड़ दो। पार्लीमेंट भी नहीं ले सकता मैं जिहड़ा पार्लीमेंट च मैं तिने टेन्योर लेके आया किसी जिहड़ा तनखा लैंदा एक बार किसी तो भावे स्टेट तो लाए भावे पार्लीमेंट तो पेंशन खत्म। सो आ क्लियर लॉ है आ गलत फहमी है। दूजी गल मैं अखीर च मैं आई कहना चाहना है देखो मैं पंजाब नूं बहुत वड्डे लैवल ते डिवेलप करन दा मेरा प्लान है। असी पंजाब सरकार एक साल दे अंदर पेपरलैस कर दांगे। आर साडी सरकार पहली होगी जिहड़ी पेपरलैस सरकार होगी। सारे काम ऑनलाइन होणगे सारे गवर्नमेंट नूं तुहानूं डील करन दी लोड़ ही नहीं पैणी। डायरेक्ट पर्सनल सारी ऑनलाइन होणगे आ मेरा मिशन है। एंड सेफ्टी ऑनलाइन करप्शन आ सारा कुछ ही खत्म हो जाना है जदों अपनी ऑनलाइन आप सारा कुछ हो गया। तो मैं लॉ एंड ऑर्डर ड्रग्स कंट्रोल ए पूरा जोर दूंगा। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह।